हेलो दोस्तों, मैं आज अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ नॉइज़ कंपनी का ट्यून चार्ज कॉलर हेडफोन, जो कि मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था। चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं इसको। इसको मैं सबसे पहले ऑर्डर किया था 2020 में जनवरी में। इसको मैंने लगभग 2 साल यूज़ किया। 2 साल यूज़ करने के बाद ये ख़राब हो चुका है। अब मैंने नया ऑर्डर किया है सेम प्रोडक्ट, क्योंकि मुझे ये बहुत ही अच्छा लगा था, इसलिए मैंने इसे दोबारा ऑर्डर किया है। इसका क्वालिटी भी बहुत अच्छा है, देख सकते हैं आप लोग। पैकेट खोलना पड़ेगा। ये मुझे फ्लिपकार्ट से 1099 रुपये में पड़ा है। मैंने पिछले टाइम इसको 1500 में ऑर्डर किया था। इस समय मुझे दुर्गा पूजा के लिए डिस्काउंट में मिला है। ये प्रोडक्ट बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। नॉइज़ का ट्यून चार्ज कॉलर हेडफोन ब्लूटूथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।